हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। राधे राधे फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ चटपटा बनाते हैं। तो आज मैं चटनी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ मेरे तरीके से। सबके अपने अपने तरीके होते हैं चटनी बनाने की। एक बार आप मेरे तरीके से चटनी बनाकर देखिए, मुंह से छूटेगा नहीं, इतना ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहे। और धनिया पत्ती की चटनी बनाने से पहले फ्रेश धनिया ले लेंगे और धनिया को कम से कम 1-2 पानी से धो करके साफ़ कर लेंगे। काफ़ी ज़्यादा गंदगी होती है तो इसे धो लीजिएगा। तो धनिया को मैंने धो करके कर लिया है साफ़। साथ ही में हमने 6 से 7 आंवला उबाल करके ले लिया है। आंवला उबालने के बाद उसमें से गुठलियाँ निकाल के रख ली है। तो चलिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इस तरीके से गुठलियाँ निकाल करके मैंने इसको इस तरीके से कर लिया है। चलिए फटाफट से गैस की तरफ चलते हैं और जो सूखा वाला मिर्च होता है उसे भून करके ले लेंगे। तो यहाँ पर 5 से 6 सूखी वाली मिर्च मैंने ली है, 6 से 7 मैंने लहसुन की कलियाँ ली है। इसे भून लेंगे 1 से 2 मिनट तक, बस हल्का सा भूनिएगा इनका कलर चेंज होने तक। 1 से 2 मिनट का टाइम लगता है इन्हें भूनने में। भून करके मैंने तैयार कर लिया है। अगर आपको चटनी थोड़ी सी तीखी चटपटी पसंद है तो आप ना उसमें सूखी हुई मिर्ची का इस्तेमाल ज़रूर करें, जैसे कि मैंने किया है। बहुत ही ज़्यादा तीखी चटपटी चटनी बनेगी। साथ ही में आंवला को भी भून करके ले लेंगे। आंवला को हल्का सा भून लीजिएगा, बस इनका जो कलर होगा थोड़ा सा चेंज हो जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे कि आंवला तो उबला हुआ है, पर मैंने इसे भूनने के लिए क्यों डाला है। तो इसके पीछे बहुत बड़ा राज है। इस तरीके से अगर आप भून करके लेते हैं तो आपको ना आग में पकाया हुआ चटनी जैसा टेस्ट आएगा। तो जब भी आप आंवला की चटनी बनाएं, थोड़ा सा इसको झुलस दे यानी हल्का सा पका लीजिएगा। इससे इसका टेस्ट बिल्कुल आग में पके हुए चटनी की तरह लगता है और बहुत ही सौंधी सौंधी आपकी चटनी भी बनेगी। तो चलिए यहाँ पर फटाफट से मैंने धनिया की पत्ती को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब ले लेंगे चटनी जार। चटनी जार में डाल देंगे आंवला। भुने हुए आंवला इसमें डाल देंगे। तो जो भी सारा आंवला है इसमें डाल दें। उसके बाद चलिए धनिया पत्ती भी फटाफट से इसमें डाल देते हैं। धनिया की पत्ती थोड़ी सी ज़्यादा है तो एक बार में नहीं आ पाएगा पूरा, तो बस थोड़ा सा मैंने बचा लिया है, ऊपर से बाद में डालूँगी। धनिया पत्ती डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ सूखी वाली मिर्ची, जिसे मैंने भून करके लिया था। साथ ही में मैंने लहसुन डाल दी है। लहसुन डालने के बाद हरी मिर्च डालेंगे और 1 इंच टुकड़ा अदरक का डाल देंगे। ध्यान रखिएगा कि अदरक ज़्यादा नहीं डालिएगा, बस छोटा टुकड़ा डालेंगे। साथ ही में नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद ना आप ना 2 से 3 चम्मच पानी डाल दें। अगर आपको अदरक पसंद है तभी डालिएगा, नहीं पसंद है तो आप अदरक को स्किप कर सकते हो। बस छोटा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, 2 छोटे-छोटे टुकड़े मैंने कर लिए हैं और डाल करके ढक्कन में लगा दिया है। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, 3 से 4 चम्मच पानी ही डालें, क्योंकि धनिया पत्ती में काफ़ी ज़्यादा पानी छूटता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए पानी डालिएगा। अगर आपने ज़्यादा पानी यहाँ पे डाल दिया तो चटनी का जो गाढ़ापन होता है सो बहुत ही पतला हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। चटनी को मैंने पीस के कर लिया है तैयार। चलिए अब थोड़ा सा कम हो गया है तो बचा हुआ जो धनिया की पत्ती है वो भी डाल के इसे पीस लेंगे। चटनी जार छोटा था तो एक बार में नहीं आ पाया था, थोड़ी सी धनिया की पत्ती बच गई थी, तो ऊपर से डाल करके फिर से इसे चला लेंगे ताकि एक साथ अच्छे से पीस सके और अच्छे से मिक्स हो जाए। फटाफट से पीस के तैयार हो चुका है। चटनी का कलर आप देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनी है। बहुत ही सौंधी सौंधी चटनी बन के हुई है तैयार। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, एकदम सौंधी-सौंधी खुशबू, क्योंकि इसमें हमने लाल मिर्ची को भून करके लिया है, साथ में मैंने लहसुन को भी भून लिया है। इसी के साथ आंवला को भी मैंने भून करके ले लिया है। इससे इसकी खुशबू इतना ज़्यादा आ रही है कि पूरा किचन महक रहा है। तो मेरे तरीके से एक बार आप चटनी बना करके देखिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। पहले के टाइम में दादी-नानी लोग आग में पका करके चटनी बनाती थी आंवला की, तो बहुत ही अच्छी उसकी खुशबू भी रहती थी। तो इस तरीके से आप बना करके देखेंगे तो बिल्कुल पहले वाला टेस्ट आपको आएगा। तो मेरे तरीके से चटनी बना करके ज़रूर देखिएगा। ऊपर से इसमें डाल देंगे 2 चम्मच सरसों का तेल। तेल डालने के बाद चटनी में मिला लें अच्छे से। मिलाने के बाद चटनी आपकी एकदम तैयार हो जाएगी और देखिएगा इस तरीके से बना के किसी भी चीज़ के साथ खाएंगे बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। खाने के साथ बनाएं और खाने का स्वाद बढ़ाएं। इस तरीके से आप बना करके देखिए। रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोग भी इस चटनी को ट्राई कर सके। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी हो। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसी तरह की नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय दोस्तों, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, बाय।